किते देश के प्रधानमंत्री और कुछ ऐसा तस्वीर सामने लेके आनी है जिसे सीधा सीधा नजर आता कि प्रधानमंत्री जी का अडानी का रिश्ता की है जनता समझ आ रही थी। उन्होंने कई कई साल लग जाने, अच्छ भी मेरे ख्याल 160 के करीब लोग जो पार्लियामेंट के जिन्होंने खिलाफ अलग अलग किस्म के मामले दर्ज ने, लेकिन उन्होंने फैसले हजे तक नहीं आए। लेकिन राहुल गांधी जी का एक महीने फैसला आना तो और 24 घंटिया के सदस्यता रद्द करनी एक साजिश का हिस्सा है। अगर डॉक्टर बलबीर सिंह को हक है तो राहुल गांधी को हक क्यों नहीं? ये पूरे देश के लोगों को एक सुनेहा देता बीजेपी सरकार और नरेंद्र मोदी जी द्वारा कि अगर कोई व्यक्ति मेरे खिलाफ बोलने की कोशिश करेगा, अगर कोई व्यक्ति मैनू सवाल करेगा तो उन्होंने इसे तरह के हालातों चो गुजरना पड़ेगा। कि यह डेमोक्रेसी है कि अगर देश की सब तो वड्डी राजनीतिक पार्टी दे नाले वापर सकता है, देश के सब तो वड्डे राजनीतिक घराने दे उस व्यक्ति नाल वापर सकता है तो साढ़े नाल भी हो सकता है। ਦਾ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਤੇ ਵੱਡਾ ਚਿਹਰਾ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਸਰਨੇਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਤੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਫੈਸਲਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, 2 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਜੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਲੋਕ ਸਭਾ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਮੁੱਚੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਤਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅੱਜ ਸੱਤਿਆਗ੍ਰਹਿ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੈਂਡ ਜੀ, ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਡੈਫਾਮੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੇਸ ਪਾ ਕੇ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਰੱਦ ਕਰ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੱਟਾਕਰਮ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਡੈਫਾਮੇਸ਼ਨ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਰਚਿਆ ਕਿ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਇੱਕ ਰੈਲੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਦੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਭਾਸ਼ਣ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਗਰ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦਾ। ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ ਉਸ ਰੈਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਉਸ ਰੈਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕੋਹਾਂ ਦੂਰ ਗੁਜਰਾਤ, ਕੋਹਾਂ ਦੂਰ ਸੂਰਤ, 3 ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ। ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ 1,40,000 ਕਰੋੜ ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲਾ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿੱਥੇ ਜਨਸੰਖਿਆ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਹੋਰ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਕੇਵਲ 3 ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਜਤਾਇਆ, ਉਹ ਵੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਗੁਜਰਾਤ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਮੈਂ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ, ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਔਰ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਜਤਾਇਆ ਔਰ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਔਰ ਜਦੋਂ ਕੰਪਲੇਨਰ ਨੂੰ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਨੂੰ ਸਟੇ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਟੇ ਹੋਇਆ ਔਰ ਸਟੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਅਡਾਨੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਕੀਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਔਰ ਕੁਝ ਐਸੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਦਾ ਅਤੇ ਅਡਾਨੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀ ਹੈ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਟੇ ਵਕੇਟ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਸਟੇ ਹਟਿਆ। ਤਦ ਤੱਕ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬਦਲ ਚੁੱਕੇ ਸਨ, ਨਵੇਂ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਆ ਚੁੱਕੇ ਸਨ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈਆਂ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਮਾਰਚ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਮਾਮੂਲੀ ਕੇਸ ਡੈਫਾਮੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗਸ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਦਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੋਰ ਨੇਤਾ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੰਗੀਨ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਕਈ ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 160 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਿਸਮ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਲੇਕਿਨ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ 1 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਫੈਸਲਾ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਔਰ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਦੱਸਤਾ ਰੱਦ ਕਰਨੀ
एक साजिश का हिस्सा है। हालांकि सानू उच्च न्यायालय च जान का अधिकार है, साड़ा फंडामेंटल राइट है। तुसी पंजाब च देखिया होना डॉक्टर बलबीर सिंह सेहत मंत्री पंजाब 3 साल की सज़ा हुई और कई दिन बाद सज़ा स्टे हुई, फिर तो बाद मंत्री बना दिते गए। अज वह साडा हिस्सा ने, मैं नहीं कहता कि डॉक्टर बलबीर सिंह नूं हक नहीं सीगा, लेकिन अगर डॉक्टर बलबीर सिंह नूं हक है तो राहुल गांधी नूं वो हक क्यों नहीं? कि राहुल गांधी नूं इस गल की सज़ा दी जा रही है कि वह सच बोल रहे हैं, कि वह अडानी के खिलाफ बोल रहे हैं, कि वह मोदी तो सवाल कर रहे हैं? ये लोकतंत्र नूं खतरा है आने वाले दिनों च अगर इस तरह चलता रहा जो हालात बने। राहुल ये सुनेहा दिता है, राहुल गांधी की डिस्कालीफिकेशन नहीं है, ये पूरे देश के लोगों को एक सुनेहा दिता बीजेपी सरकार और नरेंद्र मोदी जी द्वारा कि अगर कोई व्यक्ति मेरे खिलाफ बोलने की कोशिश करेगा, अगर कोई व्यक्ति मैनू सवाल करेगा तो उन्हें इस तरह के हालातों चो गुजरना पड़ेगा। कि यह डेमोक्रेसी है? ये आने वाले विपक्षी दल, अज पूरे देश के विपक्षी दल साढ़े नाल ने, उन्होंने चिंता जाहिर की है, उन्होंने सहारन बुद्धि जताई है। उसका कारण की है कि अगर देश की सब तो वड्डी राजनीतिक पार्टी के नाल ये वापर सकता है, देश के सब तो वड्डे राजनीतिक घराने के उस व्यक्ति नाल वापर सकता तो साडे नाल भी हो सकता है। सो अज असी ये सत्याग्रह शुरू किया। सत्याग्रह राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने चलाया सी और अंग्रेजों के खिलाफ, बेशक असी आजाद तो हो चुके हैं लेकिन अज के जोड़े हालात है ये लोकतंत्र खतरे च है, बाबा साहब का बनाया हुए संविधान खतरे च, और खिलाफ असी लड़ाई अज जारी की है और देश भर के असी इस तरह सत्याग्रह हर जिला लैवल से, स्टेट लैवल से और नैशनल लैवल से शुरुआत की है ता जो असी देश के लोकतंत्र को बचा सकी। तुहानू लगता भी ये सियासी बदला करिए, क्योंकि जो राहुल गांधी के वो भारत जोड़ो यात्रा की जाती है तो कितने कितने राहुल गांधी की जी पहला इमेज से वो होर ज़्यादा बदल के लोगों के दिलों के एक वखरे जे तरीके सत्कार से प्यार जोड़ा है वाधा हुआ नज़र आया, कि उस गल करके लगता है कि भाजपा को कितने डर पै गया? देखो कितने ना कितने डर तो है ही ना, अंदर डर तो सता ही रहा, वधदी लोकप्रियता लोगों को पहला मूर्ख बना रखा सीगा, लोगों के राहुल गांधी की छवि खराब की गई सी। कुछ सरमाएदारा के लोग जोड़े सरमाएदार लोग चैनल टीवी चैनल चलाते हैं उन्हों द्वारा राहुल गांधी जी की छवि ठेस पहुँचाई गई, राहुल जी की छवि कोई ऐसी पेश की गई। पर भारत जोड़ो यात्रा 4000 किलोमीटर तो वधी यात्रा कन्याकुमारी तो कश्मीर तक जो राहुल गांधी जी ने की, देश के अंदर हर व्यक्ति ने उन्होंने कहा कि नहीं, जो राहुल गांधी दिखाया गया है असल में राहुल गांधी कुछ होर है। सो इस गल तो घबरा के उन्होंने यात्रा को रोकने की कोशिश की, कोरोना के कई बहाने बनाए और हुण राहुल गांधी इंग्लैंड जाके आए सी, हुणे हुणे नौजवानों के नाल उत्थे अट्रैक्शन कर रहे सी, कहिंदे कि इन्होंने देश विरोधी गल्लां कीतियां, उत्थे पुलिस आ गई। सो जिस प्रकार टारगेट किया जा रहा राहुल गांधी नूं ईडी द्वारा और इस तरह डिस्कालीफाइड करके और इस तरह दिल्ली पुलिस द्वारा, मैं समझना कि किते ना किते मन दे विच घबराहट है कि दूजा बदलाव लोगों के मन दे विच, लोग ये समझते हैं कि राहुल गांधी नरेंद्र मोदी बीजेपी सरकार का एक बदलाव है और अंदर ही अंदर एक बहुत वड्डी लहर के रूप दे विच अज ये चल रही है। हर व्यक्ति देश नूं प्यार करता है, हर व्यक्ति देश के लोकतंत्र नूं प्यार करता है और जेडे जेडे लोग देश नूं और लोकतंत्र नूं प्यार करते और संविधान नूं प्यार करते वो सब, चाहे वह कांग्रेस नाल है चाहे नहीं है, चाहे वो सारे दे सारे अज राहुल गांधी की इस घटनाक्रम से चिंता जता रहे हैं और आने वाला समय दे विच वो सारे दे सारे नरेंद्र मोदी और भाजपा के खिलाफ खड़े दिखाई देंगे। दिल्ली के दे ईडी तो इतने विजिलेंस लगातार रडार के उत्ते नज़र आ रहे हैं, खास तौर के उत्ते असं भी रोज़ खबर नशर करते हैं, कांग्रेसी आगू जोड़े ने खास तौर के उत्ते लगता है कि हर रोज़ शिकंजा कसण की कोशिश की जा रही है, कि लगता है पूरे तरीके कांग्रेस को खत्म करने की कोशिश? 100% लगता नहीं है, ये कोशिशें जारी है। असं तो कहने कि बी टीम है आम आदमी पार्टी और बीजेपी बी टीम के वांग कर रही है, तुसी देखे होना ऑपरेशन जिहड़ा कीता, हुण दोनों ने ज्वाइंट ऑपरेशन किया और आदरणीय केजरीवाल साहब ने कहा कि मेरे बड़े भाई नरेंद्र मोदी जी ने, जबकि ससोड़िया साहब अंदर सुटिया वे, जैन अंदर सुटिया वे, बड़े भाई और ज्वाइंट ऑपरेशन मुकम्मल तौर पर फेल हो गया। सो ये सारे का सारा मैं समझना कि कांग्रेस पार्टी खत्म करने वास्ते मनसूबे, क्योंकि मनसूबे पूरे होंदे दिखाई नहीं दे रहे। उन्होंने कहा सी कि भारत कांग्रेस मुक्त भारत कर दूंगा, वो इच्छा तो पूरी नहीं हुई, हिमाचल दे विच हुणे सरकार बनाई और इस तो बाद कर्नाटका जा रही है, इस तो बाद साडा छत्तीसगढ़ असी रिपीट करना है, इस तो बाद मध्य प्रदेश असी रिपीट करना है और तुसी देखोगे हौली हौली हरियाणा फिर पंजाब, इस सब राज्यों दे विच दोबारा फिर कांग्रेस पार्टी का राज आएगा।
ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਅਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਸੋ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਸਕ੍ਰਿਪਟਡ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਸੀਗਾ। ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਅ ਫਿਲਮ ਸਟੋਰੀ। हौली हौली सच सामने आ जाएगा कि सच्चाई की सी। मेरे को ले कोई उस प्रति कोई तत्ता नहीं है, बट जिस प्रकार दिखाया जा रहा है तो इस गलते सरकारा ने जो प्रूफ दिखाए है 100% कोई ना कोई तो गल होएगी। मेरा क्वेश्चन खालिस्तान को लेके आ भाई, खालिस्तान को लेके हर रोज कोई ना कोई नवा मुद्दा खड़ा होता है, तो आपको क्या लगता है की खालिस्तान तक की वाकई खालिस्तान की लोड़ है पंजाब? बिल्कुल लोड़ नहीं है खालिस्तान की, पंजाब नूं लोड़ नहीं है और कोई पंजाबी नहीं चाहता कि खालिस्तान बने। असीं हिंदुस्तान नूं प्यार करते हैं और सानू हिंदुस्तान की ही लोड़ है। ये चंद लोग जेडे कोई पहाड़े दे टट्टू है गया, वो खालिस्तान की गल करते, अदरवाइज खालिस्तान सानू नहीं चाहिए है। और किसी पंजाबी की किसी सरदार की किसी सिख की यह मंगनी है, असी बिल्कुल दबे नहीं है। सिख किधर दबिया किमें रह सकता है? सिख घबराहट किमें रह सकता है? सिख डर नाल किमें रह सकता है? सिख डोमीनेटिंग स्टेट है, असी सानू किसी का डर पैनी है, पर सानू खालिस्तान नहीं चाहिए। सितंबर के अमृतपाल इतने आता है तो चर्चा का विषय बन जाता, पर जो ऑपरेशन अमृतपाल 18 मार्च तो शुरू होंगे उदो सब कुछ सामने आना शुरू हो जाता, वो शूटिंग रेज बना रहा है, वह ऐदा करता पाया, बहुत सारिया चीज़ा उसमें लैके सामने आ रही हैं, तो हूँ ही ये सब कुछ क्यों सामने आ रहा? इन्ने टाइम तो सरकार को पता नहीं कि इन्ने वे पद्धर उत्ते काम दादी। मैं कह रहा कि स्क्रिप्टेड स्टोरी है, ये फिल्म स्टोरी है। 4 महीने पहले ही क्या अमृतपाल से निगाह रखो, चिट्ठी लिखी सी मैं DGP उदी गतिविधियां पर नज़र रखो। ये बिल्कुल जो सब कुछ खराब हो गया उदों ही क्यों नज़र बनानी शुरू की? सूबे के हालात को सुधारण के लिए हुण केड़ा कदम चुकया जा सकता है? चलो ये तो तुसी चीफ मिनिस्टर नूं पुछो कि सूबे के हालात को सुधारण से केड़ा कदम चुकया जा सकता है। ये सूबे के हालात को सुधारना चीफ मिनिस्टर ते सरकार की जिम्मेदारी है, साडा उन्हां नूं जानकारी देना ते उन्हूं समय समय सिर याद करवाउणा कि हालात बहुत खराब ने, ये साडी जिम्मेदारी है। संदेश आएगा उसे तरह की राजनीति रणनीति पूरे देश दे विच बनावा। सिद्धू मूसेवाला नूं लैके क्या गया कि सो पंजाब कांग्रेस प्रधान राजा वड़िंग साडे नाल मौजूद सी, गलबात की अगली रणनीति लैके, कहिंदे कि असी अपना हौसला पूरी तरह बुलंद रखा हुआ है, तो आने वाले समय के जो भी होगा असी करांगे, तो अपनी आवाज़ जिहड़ी आ चुकांगे। इसे दे नाल नाल पंजाब के अहम तो गंभीर मुद्दों को लैके जिते दस दिन नज़र आए, तो उन्होंने भी अमृतपाल नूं कहा कि यह सिर्फ एक स्क्रिप्टड सी सब कुछ, एक होर कुछ भी नहीं। चंडीगढ़ तो कैमरामैन अंकित ममता, स्काई न्यूज़ पंजाब।